वालेकुम। उम्मीद करता हूँ तमाम दोस्त खैरियत से होंगे। तो आज आप लोगों को 4 किस्म की मिक्स सब्ज़ी तैयार करके देंगे। आलू, मटर, गाजर और शलजम बनाकर दिखाएंगे। तो जिन दोस्तों ने अभी तक हमारे यूट्यूब चैनल मिस्टर डॉट 478 को सब्सक्राइब नहीं किया वो जल्दी से सब्सक्राइब कर दें ताकि इस तरह की लेटेस्ट वीडियोस आप तक बर वक्त पहुँचती रहें। तो माशाल्लाह जी घी हमारा गर्म हो चुका है। इसके अंदर हम लोग ऐड करेंगे 3 अदद प्याज। माशाल्लाह सुभान अल्लाह जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बारीक बारीक प्याज हमने कर लिए थे, ये हम लोगों ने इसके अंदर ऐड कर दिए हैं और हम लोग इनको ब्राउन करेंगे। स्टेप बाय स्टेप आप लोगों को गाइड करेंगे, इंशाल्लाह आप लोगों को मज़ा आएगा। ये देखें जी, माशाल्लाह सुभान अल्लाह, मेरे अल्लाह की बरकत नेमत। ये देखें जी, प्याज हमारे ब्राउन हो चुके हैं, बहुत ही प्यारी और शानदार इसकी लुक नज़र आ रही है। माशाल्लाह सुभान अल्लाह जी। ये देखें जी, अब हम लोग इसके अंदर ऐड करेंगे 2 अदद टमाटर, 4 अदद सब्ज़ मिर्च, लहसुन अदरक का पेस्ट। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये देखें जी, माशाल्लाह सुभान अल्लाह जी। इसको हम लोग अच्छी तरह मिक्स कर लेंगे। अब हम लोग इसके अंदर दूसरे मसाले ऐड करेंगे, स्टेप बाय स्टेप आप लोगों को गाइड करेंगे, इंशाल्लाह आप लोगों को मज़ा आएगा। आधा चम्मच लाल मिर्च का पाउडर, आधा चम्मच के बराबर इसके अंदर हमने नमक ऐड कर दिया। आधा चम्मच हमने इसके अंदर हल्दी का पाउडर ऐड करना है। माशाल्लाह सुभान अल्लाह, मेरे अल्लाह की बरकत नेमत। इनको हम लोग अच्छी तरह मिक्स कर लेंगे। ये देखें जी, अब हम इसकी भी बुनाई करेंगे, उसके बाद आप लोगों को इसकी लुक दिखाएंगे। माशाल्लाह सुभान अल्लाह, मेरे अल्लाह की बरकत नेमत। ये देखें जी, इसकी बुनाई हो चुकी है, बहुत ही प्यारी और शानदार इसकी लुक नज़र आ रही है। माशाल्लाह जी। अब हम लोग इसके अंदर 1 पाव मटर, 1 पाव गाजर, 1 पाव शलजम, आधा किलो आलू ऐड करेंगे जी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। माशाल्लाह सुभान अल्लाह, मेरे अल्लाह की बरकत नेमत। ये देखें जी, स्टेप बाय स्टेप आप लोगों को गाइड करेंगे, इंशाल्लाह आप लोगों को मज़ा आएगा। ये देखें जी, सब्ज़ी को हम लोग अच्छी तरह मिक्स कर लेंगे। ये देखें, अब हम लोग इसकी बुनाई करेंगे, उसके बाद आप लोगों को इसकी लुक दिखाते हैं। माशाल्लाह सुभान अल्लाह जी। ये देखें, माशाल्लाह सुभान अल्लाह, मेरे अल्लाह की बरकत नेमत। ये देखें जी, बुनाई हो चुकी है, बहुत ही प्यारी और शानदार इसकी लुक नज़र आ रही है। माशाल्लाह जी। अब हम लोग इसके अंदर पानी ऐड करेंगे, तकरीबन 1 गिलास के बराबर। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। माशाल्लाह सुभान अल्लाह जी। इससे ये होगा कि हमारी गाजर भी गल जाएगी, मटर भी, आलू भी और शलजम भी। स्टेप बाय स्टेप आप लोगों को गाइड करेंगे, इंशाल्लाह आप लोगों को मज़ा आएगा। माशाल्लाह सुभान अल्लाह जी। अब हम लोग इसके अंदर सब धनिया ऐड करेंगे खुशबू के लिए और बेहतर टेस्ट बनाने के लिए। माशाल्लाह सुभान अल्लाह, मेरे अल्लाह की बरकत नेमत। स्टेप बाय स्टेप आप लोगों को गाइड करेंगे, इंशाल्लाह आप लोगों को मज़ा आएगा। इसको हम लोग अच्छी तरह मिक्स कर लेंगे। ये देखें जी, अब ये खुद ब खुद पकता रहेगा। इसका पानी खुश्क करेंगे और फिर आप लोगों को इसकी लुक दिखाएंगे। माशाल्लाह सुभान अल्लाह, मेरे अल्लाह की बरकत नेमत। ये देखिए जी, पानी भी बिल्कुल खुश्क हो चुका है और हमारी मिक्स सब्ज़ी भी रेडी हो चुकी है। अब हम लोग इसके ऊपर थोड़ी सी खुश्क मेथी ऐड करेंगे खुशबू के लिए, ताकि बेहतरीन एक टेस्ट बन जाए और इसकी लुक बन जाए। ये देखें जी, माशाल्लाह सुभान अल्लाह जी, हमने मेथी इसके ऊपर ऐड कर दिया खुशबू के लिए। सिर्फ़ और सिर्फ 1 से 2 मिनट का स्टे लेंगे, उसके बाद आप लोगों को उतार कर इसकी लुक दिखाते हैं। माशाल्लाह सुभान अल्लाह, मेरे अल्लाह की बरकत नेमत। ये देखें जी, बहुत ही प्यारी और शानदार इसकी लुक नज़र आ रही है जी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। माशाल्लाह सुभान अल्लाह, मेरे अल्लाह की बरकत नेमत। ये देखें जी, बहुत ही शानदार और मज़ेदार रेसिपी तैयार की गई है। अगर वीडियो पसंद आई हो तो चैनल को सब्सक्राइब, लाइक, शेयर ज़रूर कर दें ताकि इस तरह की लेटेस्ट वीडियो आप लोगों के लिए बर वक्त बनाते रहें। दुआओं में याद रखना। तब तक के लिए इजाज़त चाहते हैं। अल्लाह हाफिज़।